आज करने वाले हैं कंपैरिजन एग्जॉस्ट साउंड का बजाज की लेटेस्ट लॉन्च पल्सर N160 और TVS की अपाचे 160 2V का। सबसे पहले हम लोग अपाचे 160 2V की एग्जॉस्ट की साउंड देखेंगे। मेरे को तो ऐसा धक धक हो रहा है। मेरे को भी हो रहा, देखिए ना। अब हम लोग देखते हैं N160 के एग्जॉस्ट की साउंड। तो दोस्तों किसके एग्जॉस्ट की साउंड आपको बेहतर लगी नीचे कमेंट में बताइएगा।